लोकल कम्युनिटी प्रोब्लेम उपर प्रस्तुत करुछि। एहार टाइटल होछि रेन वाटर डिटेक्टर। वर्षा होछि अप्रत्याशित। आजिर एही व्यस्तबहुल जीवन में वर्षा सहित जड़ित अनेक समस्या सम्मुखीन मनुष्य होछि। रेन वाटर डिटेक्टर एक नवीन उपकरण जहाँ वर्षा आरंभ होगा समय पूर्व सूचना देता है। यह विशेषकर कृषक, गाड़ी चालक और घरे विद्युत जंत्रपात सुरक्षा पाई अत्यंत उपयोगी। यही जंत्र एक सेंसर थाए जहाँ वर्षार प्रथम थोपा पड़े अनुभव करी आलार्म बा आपे आपे सिग्नाल देता है। यह संहति और परिवेश को सुरक्षित